मैं और मेरी दोस्त गौरैया ने एक अनोखा सपना देखा था, एक घर जो ट्रेन की तरह चल सके। मोर ने पंखों से योजना बनाई और हमने लकड़ियाँ, पत्ते इकट्ठा किए थे। कुछ ही दिनों में हमने मिलकर एक छोटा सा ट्रेन हाउस बना लिया, जो हाथ से धकेलने पर चल सकता था। जंगल के सभी जानवर इसे देखकर बहुत हैरान हो गए थे। आज मैं सोचता हूँ कि उस पुराने ट्रेन हाउस ने हमें सिर्फ एक घर नहीं दिया, बल्कि एक साथ कुछ नया करने का साहस और नया जीवन दिया था।